tell us your name and which region we are in, which has been affected by the floods. We are in Rajanpur, district Shikarpur. Please tell us the devastation which has been faced by these people in this area and what relief efforts have been given and by which authorities. The flooding was intense. A lot of damage has been done. Imam Khomeini Trust came to our assistance. They have stood shoulder to shoulder with us, providing us shelter, clean drinking water and food, along with medical assistance.
अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। क्या नाम है आपका? मेरा नाम हाकिम अली है जी। असां तो मौजा खोखर इसरा नशेब दे रहने वाले हैं ते गल इत्थे पानी बड़ी तबाही की आके जिंदे विच सारे मवेशी काफ़ी सारे वो भी पानी दी ज़ाय हो गए। सारे मकानात तो आप भी देख रहे हैं। असां एक तो तुहाकू ये खुशामदीद आते हैं अपने इलाके च आके तो सारी इत्थां अपने कोशिशां करके सारे इत्थों गिन वैसो हुकूमत को आगाह करे सो कि लोग सारी कितनी मदद कर सकते हैं। असां ये आखसूं न सारा दाना बचे न मवेशी बचे न मकानात इयां जड़े गिर चुके हैं। असां बड़ी मुश्किल नाल बच्चों को गिन के दूसरे इलाके पक्के वाले पासे चले गए हैं। उनके बाद इन टाइम तक हुकूमत की तरफों इतना कोई रिलीफ नहीं है। जेडे असां इन टाइम बच्चे सारे मुंतज़िर हैं भाई किस टाइम तक साकू हुकूमत आके कुछ खावन पीने वास्ते देंदी है।